Honourable members, those who want to lay their written speeches may hand over at the table of the House. Now. Sri Suresh Angwadi. I am thankful to you for giving me an opportunity to speak on this occasion. First of all, I congratulate Honorable Prime Minister Sri Narendra Modi ji, Honorable Finance Minister Sri Arun Jaitley ji, and MOS Sri Arjun Meghwal ji, and entire his team for presenting this budget. This year budget is the budget for all. And all in the budget, each and every one is benefited one or the other from this budget, madam. While the poor and honest are recognized and benefited in the form of tax benefits and subsidies, defaulters would be punished and penalized with a stringent laws. At the outset, we often say Sarve janano sukino bhavantu. This budget is also like a previous two budgets, a great leap towards the welfare and happiness of all, irrespective of caste, creed, religion, region in the world. A secular budget, madam, coupled with the benefits of demonetization, stringent tax laws, fear of penalties, punishment for tax evaders. The budget is step forward, achieving sabke saath sabka vikas. Madam, it is not only this government demonetization is done. You please study the history. Yesterday, Honorable Prime Minister was saying, if you do not read the history, we cannot go forward, so we have to go to the history. Even in the 12th century in Karnataka, Lord Basveshwara was there. That was the Anubhava Mantapa. That Anubhava Mantapa was the thinker's parliament in those days. In those days also, it was a huge drought. In those days also, Lord Basveshwara also, he was the chief minister of a Raja, and he also given the entire bandar to the poorest of the poor people of the country in those days. So today also the country is facing lot of problem. During this time, the demonetization has brought a proper distinct to the poorest of the poor people, garib kisan, garib gaon. Iske liye Pradhan Mantri ji ne jo kiya hai 12vi shatabdi mein, वही आज भी हिस्ट्री हैज बीन रिपीटेड टुडे मैडम. वंस अगेन मैडम, कैरिंग फॉरवर्ड द क्रेडिट सब्सिडी बेनिफिट्स डायरेक्टली टू द बेनिफिशियरीज अकाउंट, एक्सटेंडिंग ए नंबर ऑफ गवर्नमेंट बेनिफिट्स लाइक आधार एनेबल्ड सेविंग थाउजेंड्स ऑफ क्रोर्स, एक्सचेक्ड एलिमिनेशन ऑफ रिडक्शन ऑफ करप्शन, गोस्ट रेशन कार्ड्स, मिडलमैन, बेनामी बेनिफिशियरीज लाइक दिस. The earlier government, just imagine about 10 years before, whole world was focusing on India. Nobody was interested to invest in India. When the UPA government was there, every day we used to sit there and every day we used to oppose the what the government was doing wrongs. So today, with the leadership of the Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, the country is progressing and the entire world is focusing. The whole country, 60% of the youth today, they are going for less cash accounts and banks. And today we must appreciate our bankers also. When demonetization has taken place, declared in the very same house, 6,000 kilometers of the conversion of
the meter gauge, broad gauge, don't take the credit only for yourself. How things has happened, what has happened during Manmohan Singh as the Prime Minister, I can speak volumes. Don't think that only during the Modi's period, things has gone as something miracle. Please. Thank you, sir. Our Prime Minister never said everything's happened in 2 years. Sir, during your time also, there are good things have been happened. And he has said many times, all the prime ministers, those who have served for the country, they have done best of the best to their ability. Already yesterday, in his reply, our honorable prime minister has been stated, sir. I am not making any of this thing, but we must introspect ourselves, the parliamentarians of this house, how the last 10 years we were, how we were. Today, and what is the position? When a call is given by the honorable prime minister for yoga, 197 countries, they are performing yoga. The leadership of the country, the world is recognizing Modi as one of the best leader of the world. So that is the VY idea I want to say, sir. Sir, you see, Devegowda ji is our respected and very senior former prime minister, and he is our guruji also in politics and other this thing. From my state, I am very much proud about his this thing. He from an agriculture and a farming community, with a small this thing, he has reached to the highest level of the country's position. Sir, your advice is always solicited, and we will always follow your directions. Even you please advise Honorable Narendra Modi ji also. No problem for the countries. But yesterday, Modi ji also stated, "Jab hamara virodh rahega, magar desh ke liye hum ek saath mein kaam karenge." Bolkar yesterday Modi ji ne bol diya hai. Our concern is for the development of the country, not for the any political purpose. This house should be maintained as a political this thing. We should not politicize our budgets, financial aspects. And both log pooch raha tha kitna paisa hai, kya hai, kitna jama ho gaya. Koi ghar mein hum jaakar poocha to ek ghar chalane wale maa ko paisa ghar mein kitna hai, koi bhi nahi bolega, koi bhi baap bhi nahi bolega. Hamara desh mein paisa kitna hai, hum dusron ko bolne hai kya? 12th sadab ne baswana bhi bol diya tha. Baswana ka ek vachan mein, nimma lokada donkavanu nive kittidivri, nimma donkavanu neevu tiddikolliri. ನೆರಮನೆ ದುಃಖಕ್ಕೆ ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ಬೆಚ್ಚನಯ್ಯ ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಬಾಹರ ಕಾ ಲೋಕ ಬಹು ಸೋಚ ರೀ ಹಮಾರ ಆಜು ಬಾಜು ಕಾ ಲೋಕ ಬಹು ಸೋಚ ರೀ ಹಮಾರ ದೇಶ ಮೇ ಹಮಾರ ತಕ್ಲೀಫ್ ಕ್ಯಾ ವೋ ಸೋಚ ಲೀಜಿಯೇ ಹಮಾರ ಡಿಫಿಕಲ್ಟೀಸ್ ಕ್ಯಾ ವೋ ಸೋಚ ಲೀಯೇ ಹಮಾರ ಯುವಕ ಕ್ಯಾ ಚಾಹಿಯೇ ಹಮಾರ ಕಿಸಾನ್ ಕೆಲೇ ಕ್ಯಾ ಚಾಹಿಯೇ ಹಮಾರ ಗರೀಬ್ ಕೆಲೇ ಕ್ಯಾ ಚಾಹಿಯೇ ವೋ ಸೋಚ ಕೆ ಬಾತ್ ಕಿಯಾ ತೋ ಹಮ ಆಗೆ ಬಡ ಸಕತೆ ಹೈ ಸರ್ ಟುಡೇ ವಿ ಆರ್ ಪೊಲಿಟಿಸೈಜಿಂಗ್ ಇನ್ ಸರ್ಜಿಕಲ್ ಆಪರೇಷನ್ ವಿ ಆರ್ ಪೊಲಿಟಿಸೈಜಿಂಗ್ ಇನ್ ಡಿಮೋನಿಟೈಸೇಷನ್ We are politicizing in the budget speeches. So yesterday, Honorable Prime Minister also stated that we don't want any politics in the budget and other the country's development. So I am very much grateful to even Devegowda ji. Yesterday they were saying during Suresh ji, how much time you will take? I am having time, madam. My party is having time. No. Madam, you see, we were students. Even Anand Kumar, Arun Jaitley ji, even Devegowda ji, all they went to jail also in those days, during 1975. The democracy and the development of the country was in a different situation. Jab jab desh ke liye khatra aata hai, tab koi bhi ek fayda hi isi mein hota hai. O time mein Jay Prakash Narayan ka janm aa gaya, desh ko bachaya, democracy bachaya. आज लास्ट 10 ईयर में इतना तकलीफ देश में था, कोई देश हमको रिस्पेक्ट नहीं देते थे. इसके लिए काशी विश्वनाथ को हम पूजा करना चाहिए. काशी विश्वनाथ के आशीर्वाद से नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री होकर इधर आ गया, अभी डेवलपमेंट चालू हो गया. इसके लिए इस देश का बहुत बड़ा भविष्य है. मेरा कहने का क्या है, कभी कभी देश के लिए प्रॉब्लम खतरा फायदा होता है. प्लीज कंक्लूड सुरेश जी. प्लीज काशी विश्वनाथ आशीर्वाद करते रहता है. मैं बहुत इसे यूपी का भी बता सकता हूँ. इधर वो बुद्धिस्ट सर्किट के लिए एक बहुत बड़ा योगदान प्रधानमंत्री जी ने दिया है, 99 crores 100 crores है. और रामायण के लिए 69 crores एंड
spiritual circuit of the Uttar Pradesh mein 76 crores, spiritual circuit of development of the spiritual circuit Meerut ke liye 62 crores, development of the heritage circuit 99 crores, development of the Buddhist circuits. Our heritage circuit of development of the heritage circuit Kalinjar Fort, उसके लिए 41 crores. Our development of Mathura, Vrindavan के लिए 14 crores, and construction of tourist facilities 20 crores, river circuit Varanasi 10 crores, ऐसा रामायण का सर्किट के लिए 154 crores, total 658 crores उत्तर प्रदेश के लिए, कबीर साहब के लिए 25 करोड़ रुपए, ऐसा उत्तर प्रदेश का अभिवृद्धि के लिए और उसका एम्प्लॉयमेंट के लिए प्रधानमंत्री विशेषता काशी विश्वनाथ का आशीर्वाद से इस देश में कभी कभी उत्तर प्रदेश का प्रॉब्लम क्या है, बहुत प्रधानमंत्री वहां से हो गया था, बहुत प्रधानमंत्री वहां से आ गया था, फिर भी उत्तर प्रदेश का अभिवृद्धि और ये टूरिज्म सेंटर्स नहीं बनाया था, ये देश के लिए, वो हिंदुस्तान का रामायण के लिए, रामायण का पुरुषोत्तम रामायण वो कल से आज तक भी नहीं किया था हमारा प्रधानमंत्री ने करने के बाद. यू जस्ट इमेजिन, वी हैव मेड द गंगा, गंगा इज द हाईवे, सुरेश जी, वाटर वाटरवेज आल्सो वी हैव, जल सागर में ट्रांसपोर्टेशन का चालू किया है मैडम, उससे एम्प्लॉयमेंट कितना होता है यू प्लीज अंडरस्टैंड. एंड इवन आफ्टर दिस फॉर किसानों के लिए 10 लाख रुपए, अभी देवेगौड़ा जी बोल दिया, मैं बहुत आभारी हूँ, 10 लाख करोड़ रुपए में इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट कितना बन सकता है, नोबडी इज थिंकिंग अबाउट दिस. सो टुडे दिस बजट इज ए वेरी पॉजिटिव बजट. इसके अलावा फसल बीमा योजना में मेरा सहयोगी कोल्हापुर के एमपी धनंजय मड़िक ने बोल रहा था, वो टाइम में फसल बीमा में पहले 15 लाख था, अभी 1 करोड़ 15 लाख हो गया नॉन लोन, और लोनी का 3 करोड़ 90 लाख हो गया. किसानों के लिए फसल बीमा योजना से बहुत सुविधा मिल रही, इसके लिए फार्मर्स आर वेरी हैप्पी. सो मैडम, दिस बजट इज ए वेरी पॉजिटिव बजट, गांव गरीब किसान युवकों के लिए बजट बनाया है. एंड मुद्रा योजना में युवकों के लिए उद्योग देने के लिए बहुत अवसर मिल रहे हैं. आज तक बैंक वालों ने लोन देते थे खाली जो भी बड़ा गाड़ी लेके जाएगा और टाई सूट बूट डाल के जाएगा उनको लोन देता था. आज आपको सच्ची बोलने का बोला था, मेरा एरिया में आपको बोलता हूँ, वेरी पुअर घर का काम करने वाला महिला आए थे, उनका थोड़ा बैंक में भी देवराज बोला ऐसा ही बैंक में लोन लेता था एट द रेट ऑफ ₹900 शाम को ₹1000 देना. यू इमेजिन हाउ मच इंटरेस्ट देवर यूजिंग बिकॉज ऑफ द जनजन योजना. Now they are getting loan from the bank directly, their interest have been saved. ऐसा बहुत लोगों के लिए हमने योगदान दिया है. ये बजट गरीबों के लिए और युवकों के लिए किसानों के लिए है, बहुत अच्छा काम किया है. प्रधान, ये बजट हमारा मिडिल क्लास लोगों के लिए विशेषता ये दिया है, गरीबों के लिए, किसानों के लिए, और मेरा लास्ट विनंती है. गणेश सिंह जी का टाइम जाता है. वन मिनट मैडम, वन मिनट लास्ट पैरा. आई अर्ज द ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर विड्रॉ द रिड्यूस द सर्विस टैक्स ऑन द प्लास्टिक मनी. लास्टली वो भी एक है, यूज बाय द पेनलाइज विड्रॉल ऑफ द कैश डिपॉजिट्स एंड कैश ट्रांजेक्शन ओवर द अबव सर्टन अमाउंट ट्रांजेक्शन. दिस वुड लॉन्ग वे in the rewarding the plastic money, because everybody is going to use the plastic money. If we charge the service tax, they may register. So that is the only suggestion from my side I am giving to the honorable finance minister. If they do not charge this service tax or other this thing on the
withdrawals, everybody will go for the using the plastic money. At the outset, I thank all my bankers during the demonetization. Bank employees ने इस देश में इतना अच्छा काम किया है, वो बोलने के लिए शब्द नहीं है। चिराग पासवान जी, 24 घंटा काम किया है मैडम। इसके लिए देश का आर्थिक पद्धति ये बहुत स्ट्रांग है। इसके लिए I congratulate Prime Minister and the Finance Minister and thank you for the time given for me. Thank you, madam. Thank you. Ma'am, I seek your permission to speak from here. थैंक यू सो मच मैम, आपने मुझे केंद्रीय बजट 2017-18 में लोक जनशक्ति पार्टी की तरफ से अपने विचारों को रखने का समय दिया, इसके लिए मैं आपका आभारी हूं। मैम स्पीकर, पिछले बुधवार को पेश हुआ आम बजट मौजूदा सरकार की राजनीतिक और आर्थिक दर्शन का प्रतिबिंब है। सरकार में शामिल एक राजनीतिक दल होने के तौर पर मैं ये कहना चाहूंगा कि प्रगति और विकास की हमारी भी एक कल्पना है, हमारी भी एक अवधारणा है, और विकास की जैसी अवधारणा के साथ लोक जनशक्ति पार्टी में हम आगे बढ़ रहे हैं। मौजूदा बजट उन उम्मीदों के अधिकांश मापदंडों पर खरा उतरता है। मैडम स्पीकर, किसी भी सरकार से उम्मीदों का दायरा हमेशा बहुत ज्यादा होता है। विपक्ष में बैठे मेरे साथी शायद मुझसे सहमत नहीं होंगे, लेकिन फिर भी मैं कहना चाहूंगा कि इस बजट की ताकत दरअसल इसका संतुलन ही है। एनडीए सरकार के इस बजट के समर्थन में आज मैं बोलने के लिए इसलिए खड़ा हुआ हूं मैडम स्पीकर, क्योंकि इस बजट में जहां एक तरफ किसान और कृषि के लिए विशेष इंतजाम किए गए हैं, तो वहीं नौकरी पेशा की कमाई में इजाफा हो इसकी भी व्यवस्था की गई है। कारोबार खासतौर पर कमजोर पड़े रियल स्टेट में किस तरीके से फायदा पहुंचाया जाए उसकी भी इसमें व्यवस्था की गई है, तो साथ ही में शिक्षा जगत और छात्रों के लिए भी इसमें तोहफे दिए गए हैं। लेकिन मैडम स्पीकर, हमारे दल के लिए तमाम प्रावधानों में से जो व्यवस्था सबसे प्रिय है उसमें है वंचितों के लिए सरकार की कल्याणकारी सोच, जिसके तहत अनुसूचित जाति वर्ग के लिए आवंटन में 35% की बढ़ोतरी की गई है। बजट में अनुसूचित जाति का आवंटन 38,833 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 52,353 करोड़ रुपए किया गया है। इस एक कदम से कमजोर वर्ग की बेहतरी के लिए सरकार की एक सकारात्मक सोच जाहिर होती है, और इसके लिए मैं हमारे आदरणीय वित्त मंत्री जी का धन्यवाद करता हूं। मैडम स्पीकर, आजादी के 70 सालों के बाद भी अनुसूचित जाति जनजाति के अधिकांश लोगों का जीवन मूलभूत जरूरतों के अभाव में ही बीत रहा है। नेताओं के भाषण में बहरहाल इसका जिक्र तो निरंतर हम लोग सुनते आए हैं, पर सही मायनों में इसके लिए कुछ करने की राजनीतिक इच्छा शक्ति का अभाव भी हम लोगों ने मैडम स्पीकर निरंतर देखा है। मौजूदा बढ़ोतरी ने अनुसूचित जाति वर्ग के प्रति सरकार की संवेदनशीलता को भी जाहिर किया है, और ये फैसला मैम स्पीकर एक ऐसे समय पर आया है जबकि देश में आरक्षण को लेकर एक बहस शुरू करने की कोशिश की जा रही है। मैं आज लोकतंत्र के इस मंदिर में कहने में मुझे कोई झिझक नहीं है कि आरक्षण एक संवैधानिक व्यवस्था है, कोई अनुकंपा या कृपा नहीं, और इस अधिकार की रक्षा के लिए हम किसी भी सीमा तक जा सकते हैं। लेकिन मैम स्पीकर, हमें इस बात का संतोष है कि इस सरकार के मुखिया ने कई बार आरक्षण के खिलाफ बोली गई कई बातों को सिरे से उन्होंने खारिज किया, और इसके लिए लोक जनशक्ति पार्टी की तरफ से मैं हमारे प्रधानमंत्री जी का भी धन्यवाद करता हूं। मैडम स्पीकर, अगले 5 सालों में किसान की आय को दुगना करने का संकल्प, बेहतर फसल बीमा और किसानों को दर कर्ज देने के लिए 10 करोड़ रुपए का प्रावधान किसानों की जरूरत के प्रति सजग सरकार की पहचान है। तो वहीं कॉर्पोरेट टैक्स में 5% की कमी करने से आने वाले समय में कारोबार को मजबूती देने के लिए ये एक बहुत ही मददगार कदम साबित होगा। वहीं नौकरी पेशा की जेब में कुछ रुपए और डालने की सरकार की जो कोशिश है उसकी भी हम लोग सराहना करते हैं, और साथ ही सस्ते आवासों को इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेटस देकर सरकार लोगों के घर का सपना पूरा कर सकेगी इसका भी हम स्वागत करते हैं। साथ ही सरकार ने कई साहसिक फैसले भी लिए हैं जिसके लिए सरकार बधाई की पात्र है। इस सरकार के कार्यकाल पूरा होते होते तक 1 करोड़ परिवारों की गरीबी दूर करने का लक्ष्य भी उतना ही प्रशंसनीय है, और वहीं मार्च 2018 यानी अगले साल मार्च तक देश के तमाम गांव में बिजली पहुंचाने का जो इनका लक्ष्य है ये भी बहुत सराहनीय है। साथ ही मैडम स्पीकर, मनरेगा आज की हमारी ग्रामीण अर्थव्यवस्था के सबसे महत्वपूर्ण अंगों में से एक है। वहीं मनरेगा के आवंटन में ना सिर्फ उसमें वृद्धि की गई है बल्कि इस योजना में महिलाओं की भागीदारी को भी 55% उसको बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया है। मैं लोक जनशक्ति पार्टी की तरफ से तमाम सरकार के इन प्रस्तावों का स्वागत करता हूं। मैडम स्पीकर, किसी भी देश के लिए वहां की युवा आबादी उसकी सबसे बड़ी
ताकत होती है, उसकी सबसे बड़ी संपत्ति होती है, उसकी सबसे बड़ी धरोहर होती है। मैं जानता हूं पिछले कई साल में बेरोजगारी एक विकराल रूप धारण करती जा रही है, पर इस बार के बजट में जिस तरीके से देश के 600 जिलों में स्किल सेंटर खोलने की योजना सामने आई है, मैं इसका भी स्वागत करता हूँ। मैडम स्पीकर, युवाओं की समस्याओं के विभिन्न रूप होते हैं, विभिन्न प्रकृति होती है। मैं खुद युवा हूं, इसे मैं जानता हूं कि हमारी समस्याएं कभी रोजगार से जुड़ी होती हैं, कभी शिक्षा से जुड़ी होती है, कभी खेल कूद में हमारे युवा बहुत दिलचस्पी रखते हैं, वहां पे उनको अपॉर्चुनिटीज नहीं मिलती हैं, कई बार कला के क्षेत्र में हम लोग को अपॉर्चुनिटीज नहीं मिलती है, तो बहुत सी विभिन्न समस्याएं होती है। मैंने कई बार कई मंच पर इस बात को रखा है, आज मैं यहाँ देश की सबसे बड़ी पंचायत के सामने पुनः इस प्रस्ताव को रखना चाहता हूं मैडम स्पीकर, कि जिस तरीके से देश में अनुसूचित जाति जनजाति आयोग हैं, या जिस तरीके से देश में अल्पसंख्यक आयोग है, या जिस तरीके से देश में महिला आयोग है, मुझे लगता है कि अब समय आ गया है कि वैसे ही हमारे देश में एक राष्ट्रीय स्तर पर युवाओं के लिए एक युवा आयोग का गठन किया जाए, एक राष्ट्रीय युवा आयोग, नेशनल यूथ कमीशन। मैडम स्पीकर, इसके जरिए युवाओं की शिक्षा और सशक्तिकरण के लिए बेहतर प्रयास हो सकेंगे, युवाओं के अधिकारों की रक्षा और साथ में उन्हीं के लिए अवसर तलाशने में भी ये नेशनल यूथ कमीशन एक अहम भूमिका निभाएगा। और खासतौर पर मैडम, भारत जैसा देश जहां पे अधिकांश आबादी ही हमारी युवाओं की है, उसमें इस आयोग की एक महत्वपूर्ण भूमिका रहेगी। मैडम स्पीकर, सरकार और संसद देश के अगर युवाओं की इस मांग को संवेदनशीलता से अगर परखते हैं, तो मैं समझूंगा कि एक युवा सांसद होने के तौर पर मैंने एक बहुत बड़े कर्तव्य के निर्वहन में मैं सफल रहा हूं। अंत में मैडम स्पीकर, मैं बस इतना ही कहना चाहूंगा कि इस बजट के तमाम प्रस्तावों में दूरदर्शिता और व्यवहारिकता का आधार है, और साथ ही इसे पूरी तरीके से लागू करने का संकल्प आने वाले समय में देश के करोड़ों लोगों की जिंदगी में एक बड़ी तब्दीली ला सकता है। इन्हीं शब्दों के साथ मैडम स्पीकर, मैं चिराग पासवान, लोक जनशक्ति पार्टी का सदस्य, इस बजट का समर्थन करता हूँ। थैंक यू। श्री अजय मिश्रा। वैसे तो 2017-18 का हमारे बजट माननीय वित्त मंत्री जी ने जो प्रस्तुत किया है, उन प्रस्तावों का मैं समर्थन करता हूं। ये जो स्थिति थी विमुद्रीकरण के बाद की स्थिति, जिसमें विमुद्रीकरण के लाभ को लेने की बात भी थी, एक तरफ चुनौतीपूर्ण, दूसरा पूरी दुनिया में कच्चे तेल के दामों में बढ़ोतरी होने की संभावनाएं भी हैं, और अपनी जीडीपी की गति को बढ़ाए रखने के साथ साथ उसकी गति को कायम रखने के साथ साथ बहुत सारी चुनौतियां चुनावों के रूप में, एक उत्तर प्रदेश में बहुत बड़ा प्रदेश है, वहाँ चुनाव भी होने जा रहा है, ऐसी परिस्थितियों में ये बजट प्रस्तुत किया गया है। मैं माननीय वित्त मंत्री जी द्वारा 2017-18 के दिए गए प्रस्तावों का समर्थन करता हूं। हम सब जानते हैं कि बजट प्रस्तुत करते समय चुनौतियां होती हैं, और इस समय भी दो रास्ते थे। एक रास्ता था कि हम चुनावों में जा रहे हैं, चुनावों के को देखते हुए एक ऐसा बजट प्रस्तुत करें जिससे लोग आकर्षित हों और केवल राजनैतिक लाभ उठाने के लिए उस बजट को प्रस्तुत किया जाए, परंतु हमारी सरकार ने जो अंतरिम बजट के साथ साथ ये चौथा बजट प्रस्तुत किया है, अपनी पूर्व धारणाओं पर ही रही और चुनावी लाभ उठाने के बजाय देश को हम कैसे समृद्ध करें, देश को कैसे मजबूत करें, देश के लोगों के लिए विकास का रास्ता कैसे बनाएं, इस पर कायम रही, और उसी के अनुसार हमारे वित्त मंत्री जी ने यह बजट प्रस्तुत किया है। मैं किसी भी सरकार या राजनैतिक दलों की आलोचना नहीं करना चाहता, लेकिन यह सत्य है कि पूर्व में जो सरकारें रहीं उनके पास विकास की स्पष्ट धारणा नहीं थी, जिसकी वजह से एक सुनियोजित विकास नहीं हुआ, विकास हुआ लेकिन एक सुनियोजित विकास जिसकी आवश्यकता थी इस देश को स्वतंत्रता के बाद, वो नहीं हुआ। मैं बहुत पुरानी बात नहीं करता, लेकिन अगर 2004 से और 2014 के बीच के समय की हम लोग जानकारी करें, उसके ऊपर विचार करें, समीक्षा करें, तो निश्चित रूप से इस 10 साल में इस देश का बहुत बड़ा नुकसान हुआ। इस 10 साल में देश जहां अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में भी पिछड़ा, महंगाई बढ़ी, भ्रष्टाचार बढ़ा, आतंकवाद बढ़ा, वहीं पर विकास का पहिया भी थम गया था। और 2014 का जो चुनाव लोकसभा का हुआ, उसमें लोगों ने बहुत उम्मीदों के साथ एनडीए की सरकार के पक्ष में मतदान किया था, और उन उम्मीदों पर कायम रखने की जिम्मेदारी हमारी सरकार, हमारे प्रधानमंत्री, हमारे वित्त मंत्री और हमारी सरकार की थी, और सरकार ने भली भांति उस पर काम किया है।
अब जब पूरी दुनिया में ये स्पष्ट हो गया है, विकास की अवधारणा जन केंद्रित विकास पर ही आधारित होती है, ऐसे में ये स्पष्ट हुआ है कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का जो राष्ट्रीय एकात्म मानववाद था, वो जो उनका सिद्धांत था, राष्ट्रीय एकात्म मानववाद ही जन विकास की एक धुरी बन करके पूरे देश में इस समय विकास के काम को हम बढ़ा रहे हैं, उसी पर हम काम कर रहे हैं। एक सामाजिक सिद्धांत है, सामाजिक सिद्धांत में ये स्पष्ट है कि जो लोग आर्थिक और सामाजिक दृष्टि से पिछड़े हुए होते हैं, वो विकास के प्रवाह का भी लाभ नहीं उठा पाते। ऐसे में जब विकास का प्रवाह आता है तो उनके हिस्से का भी विकास ऐसे लोगों के पास चला जाता है जो आर्थिक और शैक्षिक रूप से सामाजिक रूप से समृद्ध होते हैं, और वो हिंदुस्तान में हुआ। और हिंदुस्तान में बहुत बड़े पैमाने पर एक अंतर गरीब और अमीर के बीच में आया, एक बहुत बड़ी खाई बनी। अभी जो जनधन योजना के माध्यम से हमने 27 करोड़ खाते, बैंक खाते खोले, ये खाते उन लोगों को जो विकास की अवधारणा में पीछे छूट गए थे उनको पुनः मुख्य धारा में लाने का काम करेंगे। वहीं जो हमने विमुद्रीकरण का काम किया है, वहाँ पर कुछ ऐसे लोग जो विकास में बहुत आगे बढ़ गए थे और सिस्टम से बाहर चले गए थे, उनको भी सिस्टम में लाने का प्रयास भारत की सरकार ने किया है, और दोनों दृष्टियों से एक सामंजस्य बैठाने का हम लोगों ने प्रयास किया है। अभी जो हमारे माननीय वित्त मंत्री जी ने जो अपनी प्रतिबद्धताएं जताई हैं और प्राथमिकताएं बताई हैं, उसमें उन्होंने किसान को पहले नंबर पर रखा है। निश्चित ही ये देश किसानों का देश है, और 70% से अधिक लोग कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में खेती किसानी से जुड़े। हमने ये घोषणा की है कि 2022 तक हम किसानों की आय को दोगुना करेंगे, और वो एक उसके लिए एक रोड मैप भी है जिसमें उन्होंने फसल की लागत को कम करने के साथ साथ फसलों को नुकसान से बचाना और फसल बीमा के माध्यम से ऐसी परिस्थितियां पैदा करना जिससे किसानों का कम से कम नुकसान हो, उसमें सिंचाई को भी शामिल किया है, राष्ट्रीय कृषि बाजार के माध्यम से फसलों का पूरा दाम मिले, इसकी भी व्यवस्था की है। वहीं पर हमारी सरकार ने यह भी घोषणा कर दी है कि अब किसानों को अपने फसल के लिए लिए गए ऋण पर कोई ब्याज नहीं देना होगा। ये एक बहुत बड़ी घोषणा वित्त मंत्री जी ने इस हमारे बजट में की है। उसके साथ साथ सिंचाई की भी उन्होंने बहुत बड़ी बात कही है। यहाँ पर माननीय वित्त मंत्री जी नहीं है लेकिन आदरणीय मेघवाल जी उपस्थित हैं, मैं उनको जरूर कहना चाहूँगा कि सिंचाई के लिए तो हमने व्यवस्था की है, सिंचाई से निश्चित रूप से धनार्जन की व्यवस्था बनती है, लेकिन बाढ़ भी अभी तो मैं शुरू किया है। माननीय सभापति महोदय, 35 अरे 35 लोग बोलने वाले हैं, केवल 5 मिनट में मैं समाप्त कर दूंगा, मेरे पास बहुत ज्यादा बोलने का नहीं है, केवल 5 मिनट में मैं समाप्त बस एक मिनट। आदरणीय मेघवाल जी, अरे एक मिनट देना तो बैठ जाता हूँ मैं, इसे इतना बोलने दीजिए, ये कोई तरीका, अभी हमने शुरू किया, आप तो अभी आए हैं, समय की सीमा। आदरणीय मेघवाल जी, मैं आपके माध्यम से माननीय मेघवाल जी को ये कहना चाहता हूँ, सिंचाई के लिए तो हमने बहुत सारी योजनाएं बनाई हैं, लेकिन बाढ़ और कटान का भी स्थायी समाधान मिले, ये बहुत आवश्यक है किसानों की आमदनी बढ़ाने के लिए भी और उनकी फसलों को सुरक्षित रखने के लिए भी। दूसरी बात, जो उन्होंने ग्रामीण आबादी को रोजगार तथा बुनियादी और संरचना उपलब्ध कराने के विषय में अपनी प्राथमिकता को दर्शाया, मैं आपके माध्यम से, सभापति महोदय आपके माध्यम से ये कहना चाहता हूँ कि हमारे देश में अभी भी बहुत सारी ऐसी जातियां हैं जो जंगलों में रहती हैं और पिछड़ी हुई हैं, लेकिन वो विकास की अवधारणा का लाभ उनको इसलिए नहीं मिल पा रहा है, राजनैतिक कारणों से उनको जिस अनुसूचित जात अनुसूचित जनजात में शामिल होना चाहिए वो नहीं शामिल हो पा रहे हैं। हमारे यहाँ एक बोट जाति है जो अनुसूचित जात की पात्रता रखती है, लेकिन राजनैतिक कारणों से उनको लाभ नहीं मिल पा रहा है। ऐसे ही ग्रामीण क्षेत्रों में जब विकास की हम बात करते हैं, आज सुबह प्रश्नकाल में फाइबर ऑप्टिकल बिछाने की बात हो रही थी, मोबाइल टावर लगाने की बात हो रही थी, लेस कैश की तरफ जब हम जा रहे हैं तो ऐसे समय में इंटरनेट की उपलब्धता की भी बात हो रही थी। मैं आपके माध्यम से सरकार को अवगत कराना चाहता हूं कि बहुत सारी ऐसी योजनाएं जो सरकार के द्वारा घोषित हैं, लेकिन वन विभाग द्वारा अनापत्ति प्रमाण पत्र न देने के कारण वो रुकी हुई हैं। 2016-17 के बजट में मेरे क्षेत्र में ही मैलानी बहराइच रेलवे लाइन का लाइन कन्वर्जन का काम घोषित किया गया था, लेकिन वन विभाग द्वारा NOC न दिए जाने के कारण, एक मिनट सर, केवल एक मिनट, मेरे क्षेत्र की बात है, एक मिनट केवल, NOC न दिए जाने के कारण वो सारे काम ठप है। मैं आपके माध्यम से सरकार से कहना चाहता हूँ, जब वन विभाग भी आप ही का है,
दूसरे विभाग भी आपके हैं, तो कोई ऐसा कानून क्यों नहीं बनाते कि जो यहाँ से योजना घोषित हो उसके लिए एनओसी लेने की आवश्यकता न रहे। मैं आपके माध्यम से ये भी प्रार्थना सरकार से करता हूँ कि अनुसूचित जनजाति का जिनको दर्जा मिलना चाहिए उनको राजनीतिक कारणों से न रोका जाए और एनओसी के कारण फाइबर ऑप्टिकल बिछाने के, रेलवे लाइन बिछाने के काम को न रोका जाए। आप प्रारंभ करें। उसके साथ साथ मैं आपसे ये भी कहना चाहता हूँ, शर्मा जी आप प्रारंभ करिए। अध्यक्ष महोदय, देखिए समय के अंदर हमको खत्म करना है। हाँ, एक मिनट के बदले 3 मिनट लोग लेंगे तो 35 दुना हाउस को 10 बजे रात तक थोड़ी चलाएंगे। सभापति महोदय, मध्यम वर्गीय जो व्यापारी था इस बजट में उसको बहुत बड़ी सुविधा दी गई है। जो 2 करोड़ के टर्नओवर के व्यापारी थे उनकी बहुत लंबे समय से मांग थी, 8% आयकर उनके ऊपर लगाया जाता था, आय मान करके 8% आयकर का निर्धारण किया जाता था। हमारी सरकार ने एक बहुत बड़ी सुविधा दी है ऐसे सभी मध्यम वर्गीय व्यापारियों के लिए, आय का प्रतिशत 8% से घटा करके 6% पर अब उनका निर्धारण किया जाएगा। उसके साथ साथ जो मध्यम वर्गीय कंपनियां थी जिनका 50 करोड़ तक मात्र टर्नओवर था उनका कर 25% कर दिया गया। ये मध्यम वर्ग के लिए बहुत ही लाभ की स्थिति है। दूसरा जो उनको अध्यक्ष महोदय, मैं राष्ट्रीय लोक समता पार्टी की ओर से बजट 17-18 पर अपनी प्रस्तुति के लिए खड़ा हुआ हूं। मैं अपनी पार्टी की ओर से और अपनी ओर से एक किसान परिवार से आता हूं और एक किसान के बेटा होने के नाते आदरणीय प्रधानमंत्री जी महोदय और वित्त मंत्री जी महोदय के द्वारा जो किसानों की उन्नति के लिए, किसानों की आय को दुगुना करने के लिए जो प्रावधान बजट में किया है, इसके लिए मैं अपनी ओर से और किसानों की ओर से उनके प्रति आभार व्यक्त करता हूं। अध्यक्ष महोदय, भारत की अर्थव्यवस्था का आधार कृषि के मेहनत पर टिका है। दुर्भाग्य है कि जिस देश की अर्थव्यवस्था जिस वर्ग पर आधारित है, जो वर्ग अपनी आर्थिक गतिविधि के अलाभकारी होने के कारण आत्महत्याएं करने को विवश है। वर्तमान बजट में सरकार ने विकास के लिए एजेंडा तैयार किया है और इस एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए 10 स्तंभ चिन्हित किया है। किसान और कृषि इस स्तंभ की सूची में प्रथम स्थान पर है, इसलिए मैं अपनी ओर से सरकार के प्रति और आदरणीय नरेंद्र मोदी के प्रति आभार व्यक्त करता हूं। ईश्वर कृषि और उसके सहायक उद्योग के विकास के लिए 56,992 करोड़ जो गत वर्ष की तुलना से ज्यादा है, यह राशि पिछले सरकार द्वारा आवंटित राशि से कई गुना ज्यादा है। मैं इसलिए अपने प्रधानमंत्री जी महोदय के प्रति बार बार आभार व्यक्त करता हूं। लेकिन यह बताना चाहता हूं कि इस राशि का उपयोग खाद्यान्नों के उपज की दर बढ़ाने के लिए किया जाए। इस नियमित सरकार को कृषि संबंधी शोध और अन्वेषण करने वाली संस्थाओं को दायित्व दे कि वह देश की क्षमता, दक्षता और आवश्यकता एवं जलवायु के अनुकूलता के अनुसार उपयुक्त बीज, खाद और उत्पादन की कई नई तकनीक का शोध करे। मैं देखता हूं कि देश में वैज्ञानिक की खोज में परिणाम और किसानों द्वारा खेत में प्राप्त किए गए परिणाम में भारी अंतर होता। इस अंतर को राष्ट्रीय स्तर पर उतनी ही आवश्यक है। व्यक्ति यदि स्वस्थ होगा व्यवस्था कायम करने को दूर करना सरकार का दायित्व है। शोधशाला शोध आदि इसके परिणाम प्राप्त करता है, अर्थात जो उपज दर प्राप्त करता है वह उपज दर खेत में भी प्राप्त हो, इसके लिए सरकार को व्यवस्था करनी चाहिए। मैं इसे एक गरीब परिवार से होने के नाते सरकार ने जो स्वास्थ्य और शिक्षा पर विशेष बल दिया है, स्वास्थ्य और शिक्षा के सुधार में भी उन्होंने भिन्न भिन्न प्रकार का उपाय किया है, इसलिए भी मैं अपनी ओर से उनके प्रति आभार व्यक्त करता हूँ। वित्त मंत्री जी बजट भाषण में
इस बार मैं सीतामढ़ी से आता हूं और सीतामढ़ी माँ जानकी की जन्म धरती है और रामायण सर्किट में उन्होंने सीतामढ़ी को शामिल किया है और इसके लिए भी बजट में रामायण सर्किट में बजट में प्रावधान किया है, इसलिए भी मैं उनके प्रति आभार व्यक्त करता हूं। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी ओर से राष्ट्रीय लोक समता पार्टी की ओर से इस बजट का समर्थन करता हूं। धन्यवाद गणेश सिंह जी।